यहीं से केबिन नॉइस आ रही थी। तो हाय गाइस, वेलकम बैक माय न्यू व्लॉग। तो आज भाई काफ़ी दिक्कत हो गई थी मेरी गाड़ी में। तो मैं जा ही रहा था तो मुझे कुछ नॉइज़ आने लगती है मेरी गाड़ी में यहाँ की साइड से। तो मैं चला जाता हूँ सीधे महिंद्रा के शोरूम में। तो मैं वहाँ जाता हूँ तो सबसे पहले मैं अपना वहाँ पे जो भी आपको पता है प्रोसीजर वो करना पड़ता है। फिर ये यहाँ पे गाड़ी वाड़ी चेक करने आते हैं और उसके बाद मैं वहाँ पे जाता हूँ तो मुझे पता लगता है कि भाई एक नॉइज़ और है साइड से आ रही है। तो भाई बहुत बुरा लग रहा है मुझे, यहाँ पे मेरी गाड़ी लग चुकी है तो अभी भी फिक्स नहीं हुआ है। तो अभी मैं घर जाना पड़ रहा है मुझे अपनी गाड़ी को यहाँ छोड़ के। तो कल बताता हूँ सारा अपडेट, बने रहना ब्लॉग्स में।